तो गाइस आज बात करते हैं कि मसल फूड चिकन प्रोटीन में आखिर है क्या। फर्स्ट ऑफ ऑल, इट इज मेड अप ऑफ प्योर चिकन ब्रेस्ट. Every scoop of muscle food pure chicken protein has 27 grams of protein and guys इसमें 0 grams of carbohydrate. जो लोग समझते हैं कार्ब से वो मोटे हो जाते हैं उनके लिए वाकई फ्रेंडली है. तो एक स्कूप को बनाने में ठीक है एटलीस्ट 150 ग्राम चिकन ब्रेस्ट यूज होता है जो आपको 27 ग्राम्स ऑफ प्योर प्रोटीन के फॉर्म में मिलता है. वन मोर थिंग आई वुड लाइक टू टेल यू ओवर हियर कि इसमें कोई भी आर्टिफिशियल सब्सटेंसेस, कोई भी इमल्सिफायर्स, कोई भी एक्स्ट्रा प्रिजर्वेटिव्स नहीं मिले हैं. सो इट हैज जस्ट 3 to 4 ingredients. One is your pure chicken breast, second is your flavor powder, and third is your sucralose for little bit of sweetness. So it's a zero sugar, zero maltodextrin, zero lactose, zero carb, everything is zero. So we have come up with 2 flavors. One is rich chocolate and the other one is exotic blueberry. दोनों ही फ्लेवर्स टॉप नॉच हैं. सबसे बड़ी बात, जब आप इसको पानी के अंदर मिक्स करोगे तो ये 2-3 शेक्स में ही मिक्स हो जाएगा.